नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे, एलर्जी एजमा सेंटर की ओर से। बहुत सारा खांसी होता है, खांसते खांसते सीने में जकड़न और दर्द शुरू हो जाता है। आज हम लोग ये लेके चर्चा करेंगे। आप लोग जिन लोगों ने लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर किया है उनको मैं दिल से धन्यवाद देता हूँ, और जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं दया करके बेल आइकन दबा के ऑल अगर दबाएंगे तो मेरा सबसे पहले वीडियो आपको मिलेगा। बहुत लोगों को ऐसा होता है कि सूखी खांसी होती है, बहुत सारी सूखी खांसी। अभी सूखी खांसी होने से हम लोग जैसे समाज में ऑर्डिनरीली देखते हैं कि अरे खांस रहा है, चलो इसका तो आदत ही है खांसते रहने का, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर वैसा खांसी हो तो ये इतना वेदनादायक है कि खांसते खांसते पूरे छाती में जकड़न और दर्द हो जाता है। सिर्फ छाती में दर्द नहीं होता, छाती के अलावा पेट भी दुखने लगता है, क्योंकि स्ट्रेस लगता है, स्ट्रेच आता है पेट के अंदर के पेट के मसल्स में। और सिर्फ पेट तक ही सीमित नहीं रहता, इस एक खांसी सारे शरीर को एग्जर्ट करता है। अभी एग्जर्शन से सारा शरीर में, पाँव में भी कप मसल तक में दर्द होना शुरू हो जाता है। ये बड़ा दुखदाई है। ये खांसी होने से आपको बेड रिडन नहीं कर देगा, बिछना सज्जा सही नहीं कर देगा, लेकिन आपको नॉर्मल रहने भी नहीं देगा। एक बच्चे को अगर खांसी हो रहा, पढ़ रहा है, एक पैराग्राफ के बीच में है और उसको खांसी आ गया तो वो पैराग्राफ तो हट गया नज़र से। अभी फिर दोबारा खोज के जब पैराग्राफ में लाइन में पहुंचा, तब तक दोबारा से एक बार खांसी आ गया तो फिर डिस्ट्रैक्ट हो गया। ये डिस्ट्रैक्शन का बहुत बड़ा कारण है। एंड यू आर नॉट नॉर्मल, यू कैनॉट कंसंट्रेट ऑन एनीथिंग, यू कैनॉट एंजॉय योर क्वालिटी ऑफ लाइफ एंड ऑल दीज थिंग्स। तो इस खांसी से बचने के लिए हम लोग को देखना होगा कि खांसी होने का वजह अंदर में इचिंग, छाती में या गले में खराश, इचिंग जैसा, नोचनी जैसा महसूस होता है। उसके बाद से खांसी शुरू हो जाता है। तो ये नोचनी होने वाला चक्कर जो है, नोचनी तभी होगा जब कोई एलर्जिक ट्रिगर होगा। एलर्जिक ट्रिगर अगर काम करेगा, एलर्जन अगर जाके ट्रिगर करके एलर्जीज क्रिएट करेगा और खुजलाहट करेगा, जैसे अपने बदन में अगर कहीं नोचनी खुजलाहट हो जाएगा तो क्या होगा, वहाँ लाल हो जाएगा, वहाँ सूजन हो जाएगा, फूलेगा। वैसे ही अंदर अपने सांस प्रणाली में कई बार खांसी होती है तो हंफनी भी शुरू हो जाता है लोगों को। तो ये जो खुजलाहट वाला जो चक्कर है, ये खुजलाहट वाला चक्कर को खोज के निकालना है कि कौन लोग जाके कौन सा चीज़, कौन सा पदार्थ हैं जो जाके अंदर खुजलाहट पैदा करते हैं, कौन से ट्रिगरिंग फैक्टर हैं। वो पता करने के लिए हम लोग को मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट हाथ में करना पड़ता है। मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट से पहचान जब हो जाए, कारण जान जाएंगे तो निवारण संभव है। कारण हम लोग जब पहचानेंगे कि कौन सा एलर्जिन कितना एलर्जीज क्रिएट कर रहा है, तो उसके विरुद्ध हम लोग स्पेसिफिक वैक्सीन बना के दे देंगे। वैक्सीन भी अभी अपन सोचते हैं वैक्सीन मतलब इंजेक्शन नहीं है। वैक्सीन ओरल ड्रॉप के रूप में आता है और कंफर्टेबली 1 साल का कोर्स दे देते हैं। आप अपने घर में कंफर्टेबली ले सकते हैं और इन चीज़ों से निजात पाया जा सकता है बहुत सहर्षी शीघ्रता से। आज के लिए इतना ही। अगर आप में किन्हीं को अगर ज़रूरत पड़े तो नीचे दिए गए अपॉइंटमेंट नंबर में कॉल करके अपॉइंटमेंट लेके ये परिसेवा का लाभ उठा सकते हैं। मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे, एलर्जी एजमा सेंटर की ओर से। आप लोग स्वस्थ रहें, खुश रहें, हैप्पी रहें। थैंक यू।